हेलो दोस्तों, आज बात करने वाले हैं गालफेड्रिल सिरप के बारे में। गालफेड्रिल सिरप को लेने से पहले डॉक्टर की पर्ची ज़रूरी है। गालफेड्रिल सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये सिरप नाक और विंडो 5 में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाती है। इस दवा से बहती नाक, आँखों में पानी, छींक, गले की जलन जैसी एलर्जी लक्षणों से भी राहत मिलती है। गालफेड्रिल सिरप को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज अपनी कंडीशन और दवा के प्रति अपने रिस्पॉन्स पर निर्भर करती है। ये दवा डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक इस दवा को सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्द ही रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी बिगड़ सकती है। अगर पहले से कोई भी दवा आप ले रहे हैं तो वो दवा के बारे में भी बताइए अपने डॉक्टर को, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकते हैं या उस दवा का प्रभाव और ज़्यादा बढ़ सकता है। इसलिए पहले डॉक्टर को आप जो दवा ले रहे हैं उसके बारे में ज़रूर बताइएगा। गालफेड्रिल सिरप को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं या गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको किडनी या लीवर की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि आपके डॉक्टर आपके लिए उचित खुराक की सलाह दे सके। गालफेड्रिल सिरप मुख्य इस्तेमाल होता है खांसी के लिए। खांसी में गालफेड्रिल सिरप गाढ़े म्यूकोस को पतला करके खांसी से राहत देता है और खांसी को दूर करता है। ये श्वसनमार्ग से हवा को अंदर लेने और बाहर निकलने में भी आपकी मदद करती है। ये दवा खांसी की फ्रीक्वेंसी को कम करता है और आपको बेहतर महसूस कराता है। गालफेड्रिल सिरप एलर्जी के लक्षण जैसे आँखों में पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में जलन आदि से भी राहत देता है। खांसी से जल्द राहत पाने के लिए दवा के साथ साथ पर्याप्त मात्रा में गुनगुने पानी पिएं और गर्म नमकीन पानी से गरारा करें। गालफेड्रिल सिरप के साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इस दवा से होने वाली अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से दवा को सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाती है। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ते लगते हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लीजिएगा। गालफेड्रिल सिरप के सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं पेट में दर्द हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है शरीर पे कहीं भी, नींद आ सकती है, चक्कर आ सकती है, सांस तंत्रिका में गड़ा स्राव हो सकता है, मस्तिष्क और शरीर गतिविधियों में तालमेल की दिक्कत हो सकती है। चलिए जानते हैं गालफेड्रिल सिरप के इस्तेमाल करने की विधि। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर की सलाह लें। इस्तेमाल करने से पहले लेवल को जांच कर लीजिए। इसे मापने वाले कैप से मापें और पिएं। इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह से हिलाइएगा इस दवा को, फिर पीजिएगा। गालफेड्रिल सिरप को खाने के साथ या भूख पेट भी ले सकते हैं।
लेकिन बेहतर होगा एक तय किया हुआ समय पर ही इस दवा को लीजिएगा।